अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, आई होप यू आर ऑल फाइन एंड वेलकम बैक टू माय दोस्तों। ये हमारी छत पे अब प्लास्टर हो रहा है। ये इधर हमारे पिजन्स का गार्डन है। हाँ, इधर हमारे पिजन्स और पैरट रहेंगे। आगे भी एक बनना है इधर करके, तो जब वो भी रेडी होगा फिर मैं वो भी दिखाऊंगा। अभी के लिए आप ये देख। और ये हमने डिज़ाइनिंग करवाई है। उम्मीद है कि आपको ये व्लॉग पसंद आएगा। ओके, अल्लाह हाफिज़।